आज मैं बना रही हूँ सुपर टेस्टी ग्रीन चिकन टिक्का। इसे बनाने के लिए चिकन को अच्छे से वॉश कर छोटे पीसेस में कट कर लिया है। सबसे पहले ग्रीन पेस्ट बनाने के लिए मैंने धनिया पत्ता, पुदीना, काजू, लहसुन, अदरक, थोड़ी काली मिर्च, हरी मिर्च और प्याज को मिक्सर में डालकर एक स्मूथ पेस्ट बना लिया। मैं चिकन में हल्दी, नमक, गरम मसाला और ग्रीन पेस्ट को डालकर अच्छे से मिलाकर 10 मिनट के लिए मैरिनेट करने के लिए रख दिया। अब तवे को अच्छे से गरम कर बटर लगाया और चिकन के पीसेस को एक एक कर रखा और दोनों तरफ से अलट पलट कर इसे लो फ्लेम पे पका लिया। अब सारे चिकन के पीसेस अच्छे से पक गए हैं। प्लेट में प्याज, नींबू, चाट मसाले के साथ एंजॉय करें।